आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने मेडिकल नॉलेज यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप देख रहे हैं जिस टैबलेट को, जिसमें साल्ट होता है दोस्तों, पैरासीटामोल, कैफीन, फिनाइलिफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड डाइफेनिड्रामिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट्स, जो फेंटा कफ टैबलेट होते हैं दोस्तों। ये टैबलेट मेनली रूप से खांसी में काम आने वाली टैबलेट होती है दोस्तों। खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली टैबलेट होती है दोस्तों। खांसी के साथ साथ दोस्तों ये हल्के बुखार और दर्द में भी काम आने वाली टैबलेट है दोस्तों। हल्की खांसी में और हल्के बुखार और दर्द में काम आने वाली टैबलेट होती है दोस्तों ये टैबलेट आसानी से मेडिकलों पर मिल जाती है दोस्तों, और बहुत ही कम दामों में ये टैबलेट मिल जाती है दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों। ऐसी न्यू वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।